उम्मीद करता हूँ कि तुम अपने नए घर में खुश होगी। वैसे मैं ये भी जानता हूँ कि मेरी उम्मीद सही भी है। बहुत दिनों से सोच रहा था कि तुम्हें मैं एक ख़त लिखूं, लेकिन हिम्मत ही नहीं कर पाया। आज कलेजा मजबूत कर कर मैं तुम्हें ये ख़त लिख रहा हूँ। तुमने बिना पानी की मछली देखी है? कोई जानवर देखा होगा जिसकी गर्दन काट दी जाती है और वो तड़पता रहता है कितनी देर तक। और इंसान देखा होगा जिसके फेफड़ों तक हवा ना जाने पर वो तड़पता रहता है हवा के लिए, एक एक सांस के लिए। उस रात तुम दुल्हन बनकर किसी और के घर गई। उस रात मैं इन सबसे कहीं ज़्यादा तड़पा था। जिस्म में जान तो थी मगर रूह मेरी मर चुकी थी। मेरे दोस्त मुझे समझा रहे थे और मैं सिर्फ तुम्हें ही देखे जा रहा था। उस रात मेरी एक आवाज़ के कारण बहुत कुछ हो जाता, पर वो तुम ही थी। मैं तुम्हारे खातिर कुछ ना कर पाया। एक बेबस किसान की तरह मैं अपना फसल चलते हुए बस देखता रहा। तुम्हारे एक वादे ने मुझे जीते जी मरा हुआ कहने पर मजबूर कर दिया। क्या तुम नहीं जानती थी कि तुम्हें दुल्हन बना देखना मेरा सबसे बड़ा सपना था? लेकिन दूसरे के लिए नहीं, अपने लिए। फिर तुम दुल्हन कैसे बन गई जब मैं दूल्हा नहीं बन पाया? फिर उस रात मैंने हमारी हर चैट को पढ़ा जिसमें हमने एक दूसरे के लिए सपने बुने थे, जिसमें तुमने मेरी होने की हामी भरी थी। मैं तुम्हें दोष नहीं दे रहा, लेकिन कोई है भी तो नहीं जो मैं अपनी हालत का जिम्मेदार कह सकूं। तुम्हारी नई जिंदगी शुरू हुई है। धीरे धीरे तुम्हें आगे बढ़ना ही होगा, लेकिन मैं तो उसी रात के साथ जुड़ा हूँ। ऐसा लगता है जैसे मेरी उसी रात को मौत हो गई और तब से मैं बिना रूह के लाश बना घूम रहा हूँ। मैं तुम्हारी जगह किसी और को नहीं दे सकता, क्योंकि इतनी हिम्मत है ही नहीं मुझ में। तुम्हारे साथ मजबूरी थी, लेकिन मेरे साथ नहीं है। तुम मुझे याद मत करना, एक बुरा सपना समझकर मुझे भुला देना। यही तुम्हारे लिए अच्छा रहेगा। मैं तुम्हें हमेशा खुश देखना चाहता था और तुम हमेशा खुश रहना। मैं तुम्हारी यादों में खुद को जिंदा रखूँगा और तुम अपनी नई ज़िंदगी में खुश रहना।